फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12X एंड्रॉइड मोबाइल फोन में अगर आपके मोबाइल में कॉल करते समय अगर आवाज नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में कॉल करते समय अगर आवाज नहीं जाती सामने वाले पर्सन को, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके फोन का जो फाइल का ऐप है इसे ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको इस सिस्टम ऐप का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना छोटा सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता है क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज कॉल पे बात करते समय नहीं जाती है। ठीक है, तो ध्यान रखना है माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं। तो ध्यान रखना है माइक को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये वाला पेज आता है, इसमें इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है ना, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।